हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको कोल्ड है, कफ है, खांसी है, तो आज मैं आपको होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ उस चीज़ के लिए। तो इसके लिए हमें बॉईल करना है पानी। पानी को 1 गिलास तक ऐड करना है और वो आधा गिलास होने तक बॉईल करना है। उसके बाद हमें ऐड करना है जीरा, ब्लैक पेपर और जिंजर। कुटी हुई जिंजर ऐड कर रही हो, आप चाहे तो ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड कर सकते हो या फिर ऐसे भी ऐड कर सकते हो। और इसे बहुत ही अच्छे से ऐसे उबाल आने देना है। 15 से 20 मिनट तक ऐसे ही उबाल आने देना है। इसका कलर चेंज हो जाएगा, तब तक इसे बॉईल करना है। ये बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है। इससे अगर आपको ड्राई कफ खांसी होता रहेगा तो वो जल्दी से क्योर हो जाएगा। प्लीज़ इसे एक बार ट्राई करिएगा ज़रूर। अब आप देख सकते हो यहाँ पे एकदम पानी भी कम हो गया, अच्छे से बॉईल भी हो गया और कलर भी बहुत अच्छे से आ गया है। अब मैं इसे छान के ले लूँगी। अब गैस ऑफ करके मैंने इसे छान के ले लिया। आप देख सकते हो ये बहुत अच्छा लग रहा है और इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हनी। हनी भी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। हनी से खांसी भी बहुत अच्छे से क्योर होता है। तो यहाँ पे मैं 2 चम्मच तक हनी ऐड कर रही हूँ। अब बच्चे को पिला रहे हो तो इसी तरह से पिला सकते हो। इसे इतना ही हाफ गिलास आप एक बार में पिला सकते हो बच्चे से। इससे जल्दी से क्योर हो जाता है। अगर आप बड़े को दे रहे हो तो इसमें चाहे तो और थोड़े से ब्लैक पेपर पाउडर जो है ऊपर से ऐड करके दे सकते हो। ब्लैक पेपर पाउडर से खांसी सब बहुत अच्छे से जल्दी से चला जाता है, तो इसलिए तो इससे रेडी है ये होम रेमेडी। और ये बहुत टेस्टी होम रेमेडी भी है, बच्चे बहुत पसंद से खाएंगे। प्लीज़ इसे बनाना ट्राई करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।